आप सभी लोगों का लर्न टाइपिंग पर स्वागत है। आशा करता हूं कि आपकी टाइपिंग प्रैक्टिस बहुत अच्छी चल रही होगी और जिनकी स्पीड अभी बनने लगी होगी, अब उनके मन में ये कन्फ्यूजन आ रहा है कि सर हम अपनी स्पीड कैसे चेक करें, एक्यूरेसी कैसे चेक करें। हमने अगर इतने समय 15 मिनट में इतने वर्ड्स टाइप किए हैं, इतने सही है, तो हम पास हैं या फेल हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से हम यही डिस्कस करेंगे कि आपकी स्पीड कितनी होनी चाहिए और एक्यूरेसी कितनी होनी चाहिए। सबसे पहले देखते हैं कि पास या फेल होने के लिए आपके लिए दो क्राइटेरिया निर्धारित किया गया है। एक है स्पीड और दूसरा है एक्यूरेसी। सबसे पहले वो स्पीड चेक की जाएगी, अगर स्पीड ही नहीं पूरी होगी तो यहीं आप बाहर हो जाएंगे। फिर आता है एक्यूरेसी का नंबर, फिर एक्यूरेसी चेक की जाएगी, अगर आप वहाँ पे पास हो जाते हैं तो पास, अदरवाइज फेल हो जाएंगे अगर एक्यूरेसी में ज़्यादा दिक्कत आई। देखिए, ये तो आपको पता ही है कि 15 मिनट का आपका पैसेज रहेगा। अगर कॉन्फिडेंशियल और क्लर्क की बात किया जाए तो उसमें 15 मिनट का पैसेज रहेगा और 500 वर्ड टाइप करने होंगे। किसके लिए? इंग्लिश के लिए। कितने वर्ड? 500 वर्ड। आपकी स्पीड की ज़रूरत कितनी है? 30 वर्ड पर मिनट और एक्यूरेसी 85%। तो देखिए, सबसे पहले हम क्या चेक करेंगे? स्पीड। तो जब देखिए आपके पास कितना है समय, 15 मिनट का, और आपकी स्पीड कितनी चाहिए आपको? 30 वर्ड पर मिनट। 30 वर्ड पर मिनट मतलब 15 मिनट में क्या हो गया? 15 तियां 45, 450 वर्ड। अब ये आप गलत टाइप करें इसमें से या सही टाइप करें, ये टोटल वर्ड्स हैं। इसमें स्पीड देखने के लिए आपके करेक्ट और मिस्टेक से नहीं मतलब है, टोटल वर्ड्स आप कितने टाइप करते हैं। तो 30 वर्ड पर मिनट के लिए आपको क्या क्राइटेरिया मिला कि अगर 450 वर्ड आपने 15 मिनट में टाइप कर लिए तो फिर आपका एक्यूरेसी चेक किया जाएगा। और यहीं पे अगर आप 440 पे ही अटक गए तो यहीं पे आप फेल हो जाएंगे, क्योंकि ये जो 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड है ये मिनिमम स्पीड है। 450 से आपने ज़्यादा टाइप कर लिया, वेरी गुड। अब आपका क्या देखा जाएगा? एक्यूरेसी। एक्यूरेसी देखिए है क्या? एक्यूरेसी है हाउ मेनी वर्ड्स यू हैव टाइप्ड करेक्टली। आपने कितने शब्द टोटल में से, आउट ऑफ द टोटल, आपने कुल शब्दों में से कितने शब्द सही टाइप किए, यही होती है एक्यूरेसी। और आपके लिए एक्यूरेसी का क्राइटेरिया है क्या? 85%। लेकिन 85% किसका? जो पैसेज में जितने वर्ड्स हैं, टोटल वर्ड्स का। अभी आपके सामने कितने वर्ड्स आने वाले हैं? उन्होंने दे रखा है कि लगभग 500 वर्ड्स का पैसेज रहेगा। इसका मतलब अगर हम 500 पे 85% कैलकुलेट करें तो कितना हो जाएगा? 5 × 5 = 25 और ये 42, 425। अगर 500 का आता है पैसेज तो आपको 425 वर्ड सही टाइप करने होंगे। अगर इतना सही है तो आप पास हैं, अगर नहीं सही है तो आप फेल हो जाएंगे। अब आपके सामने हम कुछ कंडीशंस रखते हैं, क्या हो सकता है। देखिए, इन कंडीशंस के माध्यम से समझेंगे कि आप पास होंगे या फेल होंगे। पहला तो यही रख लीजिए, कोई टाइप करने बैठा, 15 मिनट में उसने 440 टाइप किया। अब 440 टाइप किया, इसमें क्या है? 425 आया है ना एक करेक्ट वर्ड, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। तो किसी ने 440 वर्ड टाइप किया, उसकी मिस्टेक्स मान लीजिए हो गई 10। कितना हुआ? करेक्ट कितना हुआ? 430। तो ये करेक्ट तो हो गया, लेकिन भैया जब आपकी स्पीड ही नहीं 30 आई, 450 वर्ड आपको टाइप करने थे, 440 ही रह गए, मतलब आप स्पीड में ही मात खा गए, आप फेल हैं। तो सबसे पहला क्राइटेरिया यही है
कि आप 450 वर्ड टाइप करिए मिनिमम। अब दूसरी कंडीशन लेते हैं, मान लीजिए किसी ने 460 वर्ड टाइप कर दिया, तो 460 वर्ड में मान लीजिए इसने 40 गलती कर दी, तो हुआ क्या, इसके सही कितने हुए 420 और चाहिए कितना 425, इसका मतलब ये भी फेल है। एक कंडीशन और रखते हैं, किसी ने 470 टाइप कर दिया, मान लीजिए इसकी 30 गलती हो गई, सही कितना हुआ 440, 440 सही हुआ। इसका मतलब है कि 470 होने की वजह से इसने स्पीड का बैरियर क्रॉस कर लिया। फिर 440 वर्ड इसने सही टाइप किए, मतलब इसकी एक्यूरेसी कितना आ गई 85% से ज़्यादा आ गई। 85% पे कितने आते थे 425, 15 एक्स्ट्रा आ गया, तो इसकी लगभग 88 आ गई, तो ये क्या होंगे पास। तो आप देख रहे हैं कि आप जितना ज़्यादा वर्ड टाइप कर लेंगे, मान लीजिए 490, अब आपके पास मिस्टेक करने के लिए ज़्यादा है मिस्टेक्स, आप 40 कर सकते हैं यहाँ, तब भी आपका 450 पास हो जाएंगे। लेकिन अगर आप 30 की ही स्पीड बना के चलेंगे तो 450 वर्ड ही टाइप करेंगे, तो आपके पास बचा ऑप्शन क्या, अब 450 में से आपको 425 सही करना है, मतलब 25 वर्ड आप गलती कर सकते हैं। 25 वर्ड मतलब 5%। तो अगर आपकी स्पीड ही कम है तो आपको एक्यूरेसी कितनी बनानी पड़ेगी 95%। तो इसका सीधा सा मतलब निकला कि आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके उतना स्पीड रखिए। आप यहाँ पे क्या है पास, ठीक है। तो हमें लगता है कि आपको ये कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा कि हम कितने वर्ड्स टाइप करें, कितने सही हों कितने गलत हों। अभी कुछ लोगों का कन्फ्यूजन ये होगा, कुछ का कन्फ्यूजन ये होगा कितने सही हैं कितने गलत हैं, वो तो ठीक है, लेकिन गलती गिने कैसे, मिस्टेक काउंट कैसे करें। तो आप जो भी गलती कर देते हैं, किसी भी वर्ड के टाइप करने में आप कुछ भी गलती करते हैं, कोई नया वर्ड जोड़ देते हैं, कोई कैरेक्टर जोड़ देते हैं, कोई वर्ड गलत टाइप करते हैं, एक भी अगर आपने वर्ड में गलती की तो उसे पूरा वर्ड गलत माना जाएगा। वह आपकी एक गलती क्या होगी, एक वर्ड की गलती मानी जाएगी। आपने जैसे मान लीजिए लिखा है राजेश लिखा है, इसमें आपने राजेश के बजाय कुछ और लिख दिया, आई गलती से और प्रेस हो गया, तो ये आप गलत कर दिया, आपका एक वर्ड गलत माना जाएगा। सारी मिस्टेक्स क्या हैं, फुल मिस्टेक्स हैं। ये एसएससी में फुल और हाफ 2 मिस्टेक्स होती हैं, लेकिन इसमें सारी गलतियां आपकी फुल मिस्टेक काउंट की जाएंगी। तो आप जितने भी वर्ड गलत टाइप कर रहे हैं वही आपकी गलती है। ऐसे ही अगर हम देखें 400 वर्ड्स हिंदी के लिए देखें तो हिंदी में कितने आपको चाहिए 400 वर्ड्स मिलेंगे। 400 वर्ड्स हैं तो इसका अगर आप 15 मिनट में टाइप करना है, स्पीड कितनी मांगी है 25। 15 मिनट में टाइप करना है तो 15 से गुणा कर लीजिए, 15 पचे 75, 15 दूनी 30, 7 37, मतलब इतने आपको वर्ड्स मिनिमम टाइप करने पड़ेंगे। 15 मिनट में कितने टाइप करना पड़ेगा, 15 पचे 75, 15 दूनी 30 और 7 37, 375 वर्ड आपको टाइप करने पड़ेंगे। इससे कम हुआ आप पूरा वर्ड सही कर देंगे तब भी फेल माने जाएंगे। और 375 से मान लीजिए ऊपर आ गए, अब आपकी देखी जाएगी गलती। गलती कितना, 400 वर्ड्स का अगर पैसा जाता है तो उसमें 85% एक्यूरेसी होनी चाहिए। तो कितना हो गया 85 इंटू 4 कर दिए, कितना हो गया 4 पच्चे 20, 4 बटे 32, 2 34, 340। ठीक, तो मतलब आपको 340 शब्द सही करने पड़ेंगे बस। 375 से आप ज़्यादा कितना भी टाइप करिए, 400 का है मान लीजिए आपने 400 टाइप कर दिया तो आपके पास ज़्यादा ऑप्शन रहेगा ना कि 400 में से 340 ही सही करने हैं, तो 60 गलती कर सकते हैं। लेकिन आप 375 ही अगर कर पाएंगे
375 ही अगर कर पाए, टाइप कर पाए, तो इसमें क्या करना पड़ेगा आपको, 340 सही करना पड़ेगा। तो इस वजह से यहाँ भी ध्यान रखें कि ज़्यादा से ज़्यादा वर्ड्स आप टाइप करें। तो ये भी समझ में आ गया। हमें 400 वर्ड्स में क्या करना है, 375 वर्ड्स हमें टाइप करने हैं। उसमें सही कितना होना चाहिए, 340 से ऊपर सही होना चाहिए। अगर ऐसा है तो आप पास हैं। अच्छा, इसके अलावा अकाउंट्स वालों की भी बात कर लेते हैं। इनके लिए क्या है, 250 वर्ड्स है, तो भैया इनकी टाइपिंग हिंदी ही होगी। 250 वर्ड्स हैं, अगर आप इसमें से स्पीड कैलकुलेट कर लीजिए, 15 चाहिए इनको, तो 15 मिनट में 15 गुणे 15 225 वर्ड। अगर ये 225 वर्ड टाइप कर लेते हैं तो ठीक है, पहला क्राइटेरिया पास कर गए। सेकंड पे अब इनकी एक्यूरेसी चेक की जाएगी। तो 250 का है पैसेज, तो इसकी एक्यूरेसी आप निकाल लीजिए। कितना हो गया, 25 25 125, 25 अट्ठे 200, मतलब 213 वर्ड इतने आपको सही करने हैं। आप जब भी टाइप करते हैं तो ये मान के चलिए 250 वर्ड्स हैं, तो उसमें अगर 250 टाइप कर ले जाते हैं तो उसमें 213 सही होने चाहिए। हाँ, अब ये मत देखिएगा कि किसी ने 300 मार दिया, अब वो बोल रहा है कि हम 213 सही करेंगे। नहीं भैया, 300 के तो पैसेज ही नहीं आएंगे, उसमें इतनी गलती थोड़ी कर सकते हैं। आपके पैसे 250 वर्ड्स के रहेंगे मैक्सिमम, या उससे 2-4 वर्ड कम ज़्यादा होगा, तो उस हिसाब से 213। ठीक, तो आप सभी लोगों को बेस्ट ऑफ लक। प्रैक्टिस करते रहिए। आपके जो भी डाउट्स हैं कमेंट करिए, आपको रिप्लाई किया जाएगा। थैंक यू। जय हिंद।